देश मेरे। तो हम लगाने जा रहे हैं फ्यूचर के लिए पेड़। अगर आप भी चाहते हैं आपका नाम का पेड़ लगवाना तो सब्सक्राइब करके कमेंट में अपना नाम लिखिए। तेरी धूल तो ये पेड़ है गौरी कुमारी जी की तरफ से, जिन्होंने हमें सब्सक्राइब करके कमेंट किया है। रोशन तेरी हवा। तो ये पेड़ है मयंक भाई की तरफ से, जिन्होंने हमें सब्सक्राइब करके कमेंट किया है। बाग है मेरा, मैं तेरा परिंदा, है अर्ज़ ये दीवाने की। और आप भी चाहते हैं आपका नाम का पेड़ लगवाना तो सब्सक्राइब करके कमेंट में अपना नाम लिखिए। जय हिंद, जय भारत, जय वनस्पति।